तो कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज हम छुट्टी में घर पर रखे तो हमारी स्कूल खुल जाएगी, ठीक है। तो आज हम जो है हम तीनों दोस्त लोग जा रहे हैं पंचायत में, जो कि ऐसे ही घूमने के लिए जा रहे हैं। वहाँ कुछ नई चीज़ें बना रहे हैं, मतलब कि कुछ नया कुछ बना रहे। क्या बना रहे यार, क्या बना रहे तल सिंह? वीडियो वीडियो नहीं गाइस, कुछ बना रहे हैं, हमको भी पता नहीं है। हम सबका देखेंगे और आपको भी बताएंगे, ठीक है। तो चलते हैं। My veins, I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. इधर गए जने कुछ तो पड़ा है, बना क्या रहे हैं वो हमारे को पता नहीं क्या बना रहे हैं। कुछ इस तरीके से कुछ बन रहा है, संतरा सीढ़ी अगर बनाने वाले हैं शायद तक, तो इधर है ना। अब देख सकते हो कुछ सीढ़ी अगर वो वाला, मतलब कि जो लंबा लंबा होता है उसके अंदर सीढ़ियाँ बढ़िया बैठती है वो वाला, ठीक है। अभी जैसे कुछ माल मसाला पड़ा है तो बनाएंगे। अभी तो हम देखने के लिए आए हैं, ये हमारी पंचायत है। गाइज हमने आपको पंचायत दिखा दी है। अब आपका फर्ज बनता है कि हमको लाइक करो, सब्सक्राइब करो। एंड एक बात और, तो गाइज ना मैं पंचायत कितनी सुंदर बना रखी है ना। एक दिन आपको ना पूरा पंचायत का टूर देंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आजू बाजू पसंद आएगा, पसंद है लाइक एंड सब्सक्राइब। नेक्स्ट व्लॉग में बाय।